ये एक सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है जिसके अंदर बहुत ज़्यादा नॉइज़ की प्रॉब्लम आ रही है। इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं, चलिए आज की इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाता हूं। आप घर पे ही तुरंत ठीक कर सकते हैं। तो चलिए हम बताते हैं क्या प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम को कैसे सही करना है। तो वीडियो पे बने रहेगा। चैनल पर पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पर ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए हमेशा मिलते रहे। अब यहाँ पर फिलहाल देखिए, एक कस्टमर ने यहाँ पर कपड़ा डाला, ऑलरेडी डाला हुआ है यहाँ पर, जहाँ पर कपड़ा वॉश हो रहा है। अब यहाँ पर रही बात इसकी जो स्पिन होती है, जब भी हम इसमें कपड़ा सुखाने के लिए हम जब जाते हैं तो ड्रम बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है, ढक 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 करता है। तो चलिए कारण बताते हैं किन कारणों से आता है। जैसे यहाँ पे देखिए, हमने यहाँ पे हाथ से डुला के देखा तो ड्रम एकदम फ्री चल रहा, कहीं पे यहाँ पे कुछ भी इसमें समस्या नहीं, कुछ भी दिक्कत नहीं देखा। लेकिन अधिकतर इसमें जब भी हम कपड़ा डालते हैं उसी टाइम ठीक या तो स्लो चलता है या तो बहुत ज़्यादा बॉडी से टकराता है, काफ़ी साउंड करता है, इसलिए डर लगता है, इसलिए यहाँ पे कपड़ा स्पिन नहीं हो पाता। तो इन किन कारणों से होता है चलिए हम आपको बताते हैं। तो देखिए यहाँ पे फाइनली हमने टाइमर को घुमा के चेक किया तो यहाँ पे जो स्पिन है, यहाँ पे स्पिन का ड्रम फास्ट चल रहा था और यहाँ पे जो वॉश करने वाला है वॉश भी चल रहा था, यानी दोनों चल रहा था। इसमें कुछ भी दिक्कत नहीं था। बस इनका कहना है कि बस ये आवाज़ ही करता है। अगर आपको कुछ डाउट है तो कमेंट करके बता सकते हैं, या हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करके वहाँ से बात कर सकते हैं। तो चलिए फाइनली यहाँ पे देखिए, हमने कपड़ा वॉश कर दिया है, कपड़ा यहाँ पे वॉश हो गया। अब हम इसको ड्रायर करके यानी सुखा के चला के मैं आपको दिखाता हूँ कि ये किन कारणों से होता है। तो फाइनली देखिए, जब भी आपका कपड़ा वॉश हो जाए तो कैसे डालना है, इसी के सबसे मेन चीज़ इम्पोर्टेंट यही है। तो यहाँ पे देखिए, अगर आपका कपड़ा ज़्यादा है, अगर वेट वाला कपड़ा है, जैसे कुछ भी ज़्यादा वजन है, तो आपको एकदम बिल्कुल सीधा डालना। सीधा डालने के बाद से आपको थोड़ा सा इधर उधर हिलाना है। इसमें क्या है कि आपका जो ड्रम होता है एकदम बिल्कुल सीधा होना चाहिए। अगर आपको कपड़ा यहाँ पे ज़्यादा भर देंगे तो जैसे आप भरेंगे, तो जैसे आप टाइमर घुमाएंगे, जब टाइमर घुमाएंगे तो बॉडी से अगर आपका बैलेंस बरोबर नहीं रहेगा तो आपका ड्रम इधर उधर लड़ेगा। तो फाइनली यहाँ पे देखिए, ड्रम ने हमने एकदम सीधा रखा, जहाँ पे कहीं भी आपको ज़रा सा भी ड्रम में आवाज़ नहीं आ रहा, फर्स्ट क्लास यहाँ पे चल रहा है। तो जब भी आपको ऐसी दिक्कत आए तो ये चीज़ आपको ध्यान जरूरी देना है कि आपको कपड़ा सीधा डालना है। बिल्कुल सीधा डालेंगे तो आपकी कभी भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो आई होप दोस्तों आपको समझ में आ गया कि कैसे स्पिन से सही किया जाता है।